हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल एसके ऑटो वर्क्स में। दोस्तों, आज हम आपको मोटर की रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। जो हमारा सेल्फ का जो मोटर होता है दोस्तों, वो प्रॉपर ही ये काम नहीं कर पा रहा था। दोस्तों, मैं इसे खोल के प्रॉपर ही आपको जानकारी दूंगा कि किस पार्ट्स का क्या नाम है, कौन सा पार्ट्स खराब है, किस वजह से ये बार बार रुक रुक के काम कर रहा है दोस्तों। तो दोस्त, इसमें जो दिक्कत है, ये काम कर रहा है लेकिन बहुत ही कम काम कर रहा है। बहुत ही ज़्यादा लोडिंग का काम लेके उसके बाद ये काम कर रहा है दोस्तों। तो दोस्तों, इसमें जो दिक्कत है वो है कार्बन की। तो मैं आपको पूरी डिटेल से बताऊं कि कार्बन कैसे लगाया जाता है, कैसे सेट किया जाता है। तो दोस्तों, बने रहिए वीडियो में। तो दोस्तों, बने रहिए। तो दोस्तों, इसे मैं प्रॉपर ही खोल खाल के आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, बिना देरी किए हुए खोलते इस मोटर को और दिखाते इसमें क्या दिक्कत। सबसे पहले जो ये वाला जो आगे का नट होता है 8 mm का, ये हमें खोलना होगा। उसके बाद ये खोल के उसके बाद जो आर्मेचर है अंदर वाला, ये निकालना होगा। तो दोस्तों, ये वाला जो 8 mm का नट है, ये दोनों ही खोल लेते हैं हम। दोस्तों, एक जानकारी की आपको बात बता दो। अगर आप मान लीजिए, अगर इस पे आपकी पैकिंग नहीं है, ये वाला जो स्टिकर है ये नहीं लगाया गया, तो इसे हम कैसे लगाएं। दोस्तों, कभी कभार होता है क्या, अगर हम गलत फिटिंग कर दे तो ये जो मोटर है ये उल्टा घूमने लगेगा। सीधा घूमने के बजाय उल्टा घूमने लगेगा। इसके वजह से आपका जो सेल्फ का है 1 वे है, वो प्रॉपर काम नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों, इसे हमेशा ही ध्यान रखें। या तो किसी मार्कर से इस पर निशान लगा लें, या तो ये हो सके ताकि इस पे आप आसानी से इसे पहचान सके। तो दोस्तों, इसे अगर ये वाला आपको ऐसा अगर आपको ये ऐसा दिख रहा है तो ये समझ ले कि आप सीधा है। लेकिन मान लीजिए अगर इसको ना हो तो आप इसे कैसे पहचानेंगे। ये नहीं कि आप इसे पलट के लगा देंगे। दोस्तों, मैं आपको इसकी भी जानकारी दूंगा। दोस्तों, सबसे पहले जो ये नट है दोस्त, हम इसे निकालेंगे। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। इसके बाद जो सेल्फ है, हमें प्रॉपर ही बारीकी से निकालना है दोस्तों। इसके बाद जो बता रहा था मैं दोस्त, ये वाला हिस्सा है दोस्त, ध्यान दे दोस्तों। मान लीजिए अगर ये वाला स्टिकर ना हो, अगर मैं इसे उल्टा लगा दूं ऐसा साइड में, तो दोस्तों ये वाला जो आपका मोटर है ये सीधे के बजाय उल्टा घूमेगा, तो ये प्रॉपर ही काम नहीं कर पाएगा दोस्तों। तो दोस्तों, हमें एक एक चीज इसकी बारीकी से फिटिंग करना पड़ेगा दोस्तों। दोस्तों, जो इसमें दिक्कत है वो है कार्बन की। तो दोस्तों, इसके बाद जो ये कार्बन है ये प्रॉपर ही काम नहीं कर पा रहा दोस्तों। तो मैं इसको दिखाऊंगा खोल के इसमें दिक्कत क्या है। दोस्तों, जो इसका आर्मेचर होता है हमने ये निकाल लिया है। दोस्तों, मैं आपको दिखाऊं कि ये बिल्कुल ही कट गया और इस पे जो दाग लग गए हैं दोस्तों। तो ये हो क्या रहा है, इसमें जो दिक्कत आ रही है बार बार, ये जब इस पे कार्बन टच होता है तो ये प्रॉपर इसे लोड नहीं ले पाता दोस्तों, क्योंकि ये कट गया है प्रॉपर, इस पे कार्बन वगैरह लग गया। तो इसे हम साफ सफाई कर आके इसके दोबारा फिटिंग करेंगे। अगर बात की जाए इसके कार्बन की, तो दोस्तों इसमें जो कार्बन डाला है वो बिल्कुल ही ठीक ठाक है दोस्तों, बिल्कुल ही बढ़िया है। तो दोस्तों इसे करना क्या है, हमें इसे बढ़िया से सफाई करके उसे दोबारा फिटिंग करना है दोस्तों, ताकि ये प्रॉपर ही काम कर सके। दोस्तों, ये वाला जो हिस्सा नीचे वाला, इसे हम रेती की सहायता से हल्का हल्का घिसेंगे, ताकि जो इस पे नमी हो ये प्रॉपर ही हट जाए दोस्तों। दोस्तों, अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा दोस्तों, ये प्रॉपर ही क्लीन हो गया है। अब इस पे जो कार्बन लगा है वो बिल्कुल ही डस्ट वगैरह थी, ये बिल्कुल ही हट गया दोस्तों। अब इसमें एयर वगैरह मार मुर के इसको क्लीन करके उसके बाद हम दोबारा से इसे फिटिंग करेंगे। और मैं आपको मोटर चला के भी दिखाऊंगा ये कैसे काम करता है दोस्तों। दोस्तों, कभी भी आप फिट करें तो इस पे हल्का ऑयलिंग करें, ताकि ये जाम ना हो। ऑयलिंग और ग्रीस होगा तो इस पे ग्रीस डाल ले हल्का सा, ताकि ये दिक्कत ना करे दोस्तों। इसके बाद हमें करना है क्या है दोस्तों, जो ये आर्मेचर था इसे हल्का से ग्रीसिंग करेंगे, ताकि ये जो जब अंदर फिट हो तो ये आवाज ना करे दोस्त। हल्का ग्रीसिंग करने के बाद दोस्त इसे हम लगाएंगे। ये जो नीचे जहाँ पे कार्बन डलता है दोस्तों, इसको यहाँ पे हम फिट करेंगे। दोस्तों, इसे फिट करने का सबसे आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा दोस्त।
जो हमारा जो बैटरी का जो चिमटा होता है इसके सहायता से हम इसे बिठा के दिखाएंगे दोस्तों, बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों करना है क्या दोस्त, इसके स्प्रिंग तो लगाई है दोस्त, करना क्या, इसे हल्का सा दबाना है ताकि ये अंदर चला जाए। उसके बाद जो ये चिमटा है इसके सहायता से हमें ये जो हिस्सा है ये दबा देना है ताकि ये आगे की तरफ ना बढ़े। दोस्त ये हमने कर लिया है। उसके बाद सेम जो ये इस साइड वाला दोस्त इसके साथ भी हमें यही करना है दोस्त, हमें भी सेम ऐसे ही लगाना है दोस्तों। इसमें चिमटा की जरूरत नहीं है क्योंकि एक को दबा रखा है, एक हमारी उंगली से दबी हुई है। उसके बाद दोस्त हम जो ये लगाएंगे इसके नीचे लगाएंगे। दोस्त ये बैठ गया है। ये हमने जो इसका आर्मेचर था ये बिठा लिया है। उसके बाद जो मैं आपको मैग्नेट दिखाया था ये वाला हमने क्लीन कर लिया है। उसके बाद मैं आपको ये बिठा के दिखाऊंगा। मैं आपको पहले भी बताया था कि ये वाला जो हिस्सा है लिखा हुआ, ये वाला जो सीधा लगेगा ऐसे, लेकिन कभी कभार होता क्या है जो ये वाला स्टिकर है हट जाता है। तो हमें करना क्या होता है, सिंपल सी बात है, हमें करना क्या है, अगर आपके पास पेन है तो इस पे जो है निशान लगाना है। अगर ये वाला ऐसे सीधे में लिखा है तो ये वाला आपको निशान लगाना है, एक एरो बना लेनी है ताकि ये मैग्नेट घूमे नहीं। अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि जो ये मैग्नेट है बिल्कुल ही सीधा है। अगर ये ना भी रहे तो हम इसके जो एरो की सहायता से इसे पहचान सकते हैं कि ये वाला पर्सन आगे को तरफ लगेगा और ये सीधा लगेगा दोस्त। इसके बाद हमें करना है क्या है, इसमें फिट करना है। फिट होने के बाद ध्यान दे जो जब नट लगता है दोनों तो वो बिल्कुल ही सेंटर में होना चाहिए। मैं आपको घुमा के भी दिखा देता हूँ। ये वाला जो नट जहाँ पे ये वाला 8वें वाला नट लगता है इसके निशान में बिल्कुल ही आ गया ये वाला दोनों। इसके बाद जो आगे का ये वाला पर्सन होता है इसे हम फिट करेंगे। तो दोस्तों इसके बाद जो ये वो एक वॉशर लगता है इसे हम लगाएंगे। उसके बाद मैं आपको ये फिट करके भी दिखाऊंगा। मैं आपको दिखाना चाहूँ कि ये हमारा जो नट का जहाँ पे जो सेंटर है वो प्रॉपर ही दिख रहा है हमें। उसके बाद ये दोनों ही 8 mm वाला नट इसमें हम डालेंगे और टाइट करेंगे। उसके बाद ये दोनों नटों को हम टाइट करेंगे पूरी अच्छी तरीके से ताकि ये लूज ना हो। दोस्तों ये प्रॉब्लम हमारे बाइकों में आम बात है। होता है क्या, जब भी धुलती है बाइकें, जब पानी में चली जाती है तो ये दिक्कत आता है। होता है क्या, इसमें जो ये वाला मोटर है इसके अंदर से पानी चला जाता है, उसके बाद धीरे धीरे कार्बन बन जाता है। एक और बात बता दूं, जब भी मोटर घूमता है तो उसके बाद जो अंदर वाला जो दोनों कार्बन में आपको दिखाया था वो वाला भी घिस जाता है, उससे भी ये दिक्कत आता है। होता क्या है, जब वो घिसता है तो सिंपल सी बात है जो उसकी गंदगी होती है वो नीचे बैठ जाता है। उसके बाद ये धीरे धीरे कुछ किलोमीटर के बाद दिक्कत देने लगती है बाइकें। हमने इसे अच्छी तरीके से टाइट कर लिया है। उसके बाद मैं आपको इसे चला के भी दिखाऊंगा कि कैसा वर्क करता है। दोस्तों कभी भी ध्यान दें, ये वाला जो है ये माइनस है और ये उसकी पूरी बॉडी जो है आपको दिख रहा है ये प्लस है, अर्थ है। तो हम इसे अर्थ में देंगे और ये वाला जो है प्लस में देंगे। तो दोस्तों हमने इसके लिए एक बैटरी ले लिया है जो कि ये प्लस है और ये माइनस है। तो ये वाला जो है प्लस, उसके लिए मैं आपको दिखाने के लिए एक वायर लगा लिया। ये वाला प्लस पे देंगे और जो मैं आपको जैसे बताया था कि ये पूरे आप बॉडी पे कहीं भी दे दो। तो दोस्तों हम इसे यहाँ पे देंगे।
दोस्तों फाइनली हमारी जो मोटर है पूरा काम कर रहा है, प्रॉपर ही वर्क कर रहा है दोस्तों। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो आपके पास पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।